आरुषि जी, आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान सुनिएगा। बड़े ही प्यार से बनाया है मैंने। शायरी की एक लाइन भी अगर पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तेरा उल्फत कभी नाकाम न होने देंगे, तेरा उल्फत कभी नाकाम न होने देंगे, तेरी दोस्ती कभी बदनाम न होने देंगे। मेरी ज़िंदगी में सूरज निकले या न निकले, मेरी ज़िंदगी में सूरज निकले या न निकले, तेरी ज़िंदगी में कभी शाम न होने देंगे, तेरी ज़िंदगी में कभी शाम न होने देंगे।